बंधुकोण जलवायु परिवर्तन कारण आमको थंडा काश एवं कफ भली समस्या भोगवाक पड़ी था। यह बहुत भल किंतु जेतेबेले थंडा काश एवं कफ भली समस्या आपण को बहुत अधिक हो जाए एवं आपण से बहुत अधिक कष्ट पाई थांती तेबे आपण को किसी घरे उपचार प्रयोग करने बा सेवन करने निहाती आवश्यक। मेडिसिन ठारू दूरे रुहतु। आपण कौन भी घरे उपचार निहाती ट्राए करंतु। बंधुकोण प्राकृतिक उपाय जदि आपण आपणकर शरीर को ठीक रखिबे तेबे आपण को कौन भी मेडिसिन आवश्यकता केबे भी पड़िबो नाही। बंधुकोण थंडा भली समस्या जदि आमको बहुत अधिक हो जाए सेथिपई आमको बहुत अधिक काश होइथाय। आम छाती रे कफ बसी जाए एवं आम आखि एवं नाकरु पानी गड़ाक लगी थाए। एमिति परिस्थिति रे आमको बहुत अधिक कष्ट अनुभूत होइथाय। तेबे आज मैं आपणक पई एमिति एक प्राकृतिक घरे उपचार नहीं आसीछि जार प्रयोग द्वारा आपणकर कोल्ड बा थंडा भली समस्या सबुदिन पई दूर होइजिब। घरे सामग्री प्रयोग करी आमे एही उपचारटी को बनाइबा। सेथिपई वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। ताहा पूर्व ए वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। बंधुकोण आज घरे उपचार को बनाइबा पई आपनको आवश्यकता पड़िबा 200 ml पानी। बंधुकोण आपण 1 गिलास पानी आपण एथिरे व्यवहार करंतु। बंधुकोण एथिपई आपणकु द्वितीय सामग्री आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे 2 इंच लंबार एक अदा। देखंतु अदार मु चोपा काढ़ी देइछि। अदा आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पई केते अधिक लाभदायक यह तो आपण समस्त जानिथिबे। यह आम शरीर पई बहुत अधिक गरम होइथाय। सेथिपई थंडा काश एवं कफ भली समस्या पई बहु पुरातन कालरू लोक माने अदार प्रयोग करि आसुचंती। आपण एमिति 2 इंच लंबार खंडे अदा नियंतु एवं ताहाको भल भाबरे कुटी दियंतु। देखंतु मो एहाको भल भाबरे कुटी नेइछि। एबे आपण एहाको एही पानी रे पकांतु। एबे बंधुकोण आपणको एथिपई द्वितीय सामग्री आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे पानपत्र। बंधुकोण पानपत्र रे एमिति तत्व मिली थाए जहाँ आम शरीर को गरम पहुँचाई थाए। यह आम बात पित्त एवं कफ को नियंत्रण में रखि थाए। बंधुकोण यह उपचार पाई आपण पानपत्र प्रयोग निहाती करंतु। पानपत्र प्रयोग आम विभिन्न पूजा पर्व करिथाउ एवं लोक माने एहाको मध्य खाई थांती। किंतु बंधुकोण यह मते आपण जानि नथिबे यह आपणकर कफ थंडा एवं काश भली समस्या को दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। आपण खंडे पानपत्र नियंतु एवं ताहाकु एमिति छोट छोट खंडे छिड़ाई एथिरे पकांतु। बंधुकोण पानपत्र आम शरीर पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। एबे बंधुकोण आपणको एथिपाई तृतीय सामग्री आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे गोलमरीच। बंधुकोण थंडा भली समस्या हेले गोलमरीचर प्रयोग बहु पुरातन कालरू होई आसुछि। कारण यह काश थंडा एवं आखिरु पानी गड़ीबा नाकरु पानी गड़ीबा एभली समस्या को दूर करिथाय। बंधुकोण एथिरे एमिति पोषक तत्व मिली थाए जहाँ थंडा को दूर करने सहित आपणको छाती रे बसिथिबा कफ को मध्य काढ़िथाए। सेथिपई आपण एथिरे 7 ରୁ 8ଟି गोलमरीचर निहाती प्रयोग करंतु। प्रथमे आपण 7 ରୁ 8ଟି गोलमरीच नियंतु एवं ताहाकु गुंड करि दियंतु। देखंतु बंधुकोण एहाकु मु गुंड करि देइछि। एबे आपण एही गुंड को एही पानी रे मिसांतु। चतुर्थ सामग्री आपणको एथिपई आवश्यक ताहा अटे तुलसी पत्र। बंधुकोण तुलसी पत्र तो आम स्वास्थ्य पई केते अधिक लाभदायक होइथाय यह तो आपण समस्ते जानिथिबे। बंधुकोण यह आमको अनेक प्रकार संक्रमण बचाई थाए। यह आमर इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करिथाय। ता छड़ा थंडा काश एवं ज्वर भली समस्या को मध्य यह दूर करबा पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। बंधुकोण तुलसी पत्रर उपकारिता कहिले सरीबनी किंतु थंडा भली समस्या जदि आपणको हेइबोछि तेबे आपण तुलसी पत्रर प्रयोग निहाती करंतु बा तुलसी पत्रर सेवन निहाती करंतु। आपण 5 ରୁ 6ଟି तुलसी पत्र एथिरे निहाती पकांतु। बंधुकोण तुलसी पत्र रे एंटीऑक्सीडेंट गुण मिली थाए जहाँ आपणकर थंडा काश बा कफ भली समस्या को दूर करबा पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। ता छड़ा यह आपणकर इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करिथाय जहाँ फଳରେ आपण बाह्य संक्रमण रु आपणकर शरीर को बंचाई रखि पारिबे। सेथिपई आपण एही पानी रे 5 ରୁ 7ଟି तुलसी पत्रर निहाती प्रयोग करंतु। एबे बंधुकोण शेष सामग्री आम एथिरे मिसाइबा ताहा अटे गुड़। बंधुकोण गुड़ तो आपनको बहुत सहजरे मिलजिब। गुड़ आम पाचन क्रिया को शक्तिशाली करिथाय। ता छड़ा यह आमर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पई मध्य बहुत अधिक चमत्कारी अटे। एथिपई आपण एथिरे 1 चामच पाखापाखि गुड़र प्रयोग निहाती करंतु।
बंधुगण गुड़ आम स्वास्थ्य बहुत अधिक लाभदायक होता है से आपण एक चामच गुड़र निहाती प्रयोग करंतु। एबे बंधुगण आपण यहाकू सेते पर्यंत फुटांतु जेते पर्यंत आपण एक ग्लास पानी नैथिले जेते पर्यंत पानी फुटी फुटी आधा ग्लास न होइजिबा सेते पर्यंत आपण एही पानी को फुटांतु। बंधुगण पानी फुटिकी अधा होई गला परे आपण गैस बंद कर दियंतु। एबे आपण यहाकू दुईटी जगह छाणी नियंतु जेमिति आपण दुई थर यार सेवन करिपारिबे। तेबे आमे यहाकू दुईटी कप रे छाणी नेबा। जेतेबेले भी आपण यार सेवन करिबे तेबे यहाकू हल्का गरम करिदेबे। बंधुगण जेबे भी आमे यार सेवन करिबा तेबे सेथिरे आमे आउ एक सामग्री ऐड करिबा ताहा होटे महू। बंधुगण एक चामच महूर प्रयोग आपण एथिरे निहाती करंतु। महू मध्य आपणकर स्वास्थ्य बहुत अधिक लाभदायक होइथाय एवं आपणकर कफ एवं काश भली समस्या को दूर करिबा पई मध्य बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। सेथिपई महूर प्रयोग आपण एथिरे निहाती करंतु। ता छडा महूर प्रयोग कले यार स्वाद टिके भल लागिथाय। बंधुगण एबे आपणकर एही उपचार बनै प्रस्तुत देखंतु। मु जो एक ग्लास बनैथिली सेथिरे मु 2 कप एहाको बनै नेछि। थरे एहाको सकाळु सेवन करिवे एवं थरे एहाको संध्यारे सेवन करिवे। दुई टाइम आपण एहार केवल 2 ରୁ 3 दिन सेवन करंतु देखिबे आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या सबुदिन पई दूर होइजिबा। यह बंधुगण बहु पुरातन एवं बहु परिचित घरे उपचार अटे। एथुरे आपनको कोनोसी भी क्षति पहुँची न थाए। बंधुगण जदि आपण थंडा भली समस्या पई कष्ट पाउछंती एवं आपणकर आखिरु पानी बाहरुछि आपणकर नाकरु पानी गडुअछि एवं आपणको काश बहुत अधिक होउछि तेबे आपण यार निजे ट्राए करंतु देखिबे आपनको निश्चय फायदा मिलिबा। बंधुगण एथिरे व्यवहृत समस्त सामग्री आम स्वास्थ्य पाई बहुत अधिक गरम होइथाय सेथिपाई यह थंडा को काटी थाए। बंधुगण यह आम बातपित्त एवं कफ को नियंत्रण करने सहित आम थंडा भली समस्या को सबुदिन पई दूर करिथाय। तेबे आपनको यह भिडियोटी किपरि लागिला आमको निश्चय कमेंट करि जणांतु एवं भिडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।